अगर आपको हिचकी आए तो आसपास के लोग कहते हैं कि तुम्हें जरूर कोई याद कर रहा होगा। पर आखिर हिचकी आती क्यों है? दरअसल हमारा डायफ्राम जो छाती को पेट के हिस्से से अलग करता है, उसका सांस लेने की प्रक्रिया में बड़ा जरूरी रोल है। उसमें जब अनैच्छिक सिकुड़न यानी इनवॉलंटरी कॉन्ट्रैक्शन होता है तो इसका असर पड़ता है हमारी वोकल कॉर्ड पर। इससे वोकल कॉर्ड बहुत कम समय के लिए अचानक बंद हो जाती है और आती है हिचकी। हिचकी कई वजह से आ सकती है, जैसे एक ही बार में बहुत ज्यादा खाना, शराब या कोला पीना, या फिर अचानक बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट। हिचकी अमूमन कुछ देर तक रहती है। इसे रोकने के लिए आप ठंडा पानी पी सकते हैं या फिर कुछ देर के लिए सांस रोक सकते हैं। लेकिन हिचकी बार बार हो या बहुत देर तक रहे तब आप डॉक्टर से संपर्क जरूर करें।